गुरुजी, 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 कुछ पढ़ाऊंगा कि सोते रह गया? चलो चल के याद करो रात बैठ के। गुरुजी रतिया मैडम जी से बतलाता रहा का? चल के याद करो जल्दी। जा रहे। अच्छा कहा पढ़ गया बता दी। आज हम पढ़ाएंगे आप लोगों को आ। देखा भाई यार इनका ससुरारी आए नींद में चला तहाँ। रुक जाता हूँ। दीपक, ए दीपक, हट यार सोवे दे। अरे हम गुरुजी है तो। अरे गुरुजी आप ही का? यहाँ सोवे या बाहर सब जने उठा था किताब निकाला। अरे गुरुजी रात भर लौंडियन से बतियाई हैं तो दिन का सोबे करे हैं खूब। जीवन, ए जीवन सब उठ बे, उठ बे। गरीब बाप के बिगड़ी औलाद यहाँ पढ़ा। कुछ पढ़ बे कि ना पढ़ बे? गुरुजी बाप के ऊपर तो जी नहीं जाया, नहीं यही करवा से चाप दे मर जा गया। ये तो चापी हम चपबाई करब। जब सब चपिया तो हम चापा मर जाइबा यहीं पे। गुरुजी कैसे सब दिन करे पढ़े आवा किया इस तरह करे बतावे आवा सब दिन। बात रहे गुरुजी गुंडन के नाम न लिखा, पैसा के लालच में लिखला, ऐसे चपिए भले चाप है। टेंशन न ले छोटू भाई, इनका चारों जने तो हम चापी थे जौन आवा है गुंडा बन बन के ना जौन पूछी बताए न पाए। आई तू गुंडा बना आए के बैठा चोटिया उटिया कोई के लौंडिया बात बनाता। तुम जने बैठ जाता। तू कहाँ बैठा था? फुग्गा उग्गा बांध जाता खड़ा है सबके नेता बनत रहा था। माल वाल है छेक को क्या नाम है? सीमा। अच्छा ही बता, सीमा की राशि कन्या है तो मेल भाई फीमेल भाई? चाहे मेल हुए चाहे फीमेल हुए वो हमार खर्चा हटावत या इतना बहुत है। अच्छा ई बतावा हमारे उम्र रिचार्ज करवा देवा करा यार। गाय के ये तो करवाओ तो गुरुजी, लेकिन एक शर्त है। का ये बतावा? मैडम जी के बहनिया से हमारा सेटिंग करवाओ भैया। 200 रुपया के रिचार्ज में 2000 के माल खुआ जाता। भाई जल्दी भाई तू बता फलाने उठा तो बतावा। गुरुजी माल वाल है को? ना गुरुजी हम लौंडियन के चक्कर में रह गई, बड़ा रिक्स है। फिर के चक्कर में? अंटियन के चक्कर में रही थी। नो रिक्स ओनली किस। अंटी अंटी बोलत घर में घुस जाई थी, कोनो सको नहीं करत, मजा मिल जाता है। सही है सही है। यार भैया कहाँ के आए? आटे गुरुजी घुमेसरगंज के, वो के पति मास्टर है यार। का नाम ना? अंजलि नाम है गुरुजी। जाना यारी हमरे मेहर लोग फंसाए है का? पवन बंटी आंटियों के चक्कर में मत पड़ो, थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान दे लो। बैठो। शिवभवन बदमाश, तुमसे कौन सा सवाल पूछा जाए खास? कुछ ऐसा सवाल पूछो खास कि आगे चल के तुमको बना लिया जाए अपना दास। ऐसी मत बोलो बात, नहीं खाओगे 2-4 लात। बैठा हो शिवभवन बदमाश। तू खड़ा हो बाहुबली। तुझसे का पूछी बाहुबली राजा? चाचा है विधायक और फूफा है खलनायक, तुम नहीं हमसे सवाल पूछने के लायक। चाचा चापा चाहिए फूफो चापा चाहिए। पहले ये तू बता बैरिंग में क्या छर्रा होती? बैरिंग के तो नहीं पता लेकिन यह के पता है। Oh, no! अरे यार तू बात बात पे कहा है कट्टा कट्टा निकाले तक रखा। प्रभु आपकी शरत कहाँ है? आपकी क्या इच्छा है? हमारी इच्छा ये है क्लास बाहर लिया जाए। चलो आज सब लोगों की क्लास बाहर होगी। चलो सब लोग बाहर पढ़ने के लिए। फूफा का दो नहीं बैठा। चलो गति बैठा चश्मा उस्मा लगा के बैठा। फूफा हो तो पूरे सीट पे बैठे। शिवभवन बदमाश नहीं खड़ा होता। अच्छा ही बताओ ताजमहल कहाँ है? जहाँ जौने किराना दुकान पे जा मिल जाई। इनसे तुरंत से का पूछा था गुरुजी? हम बता दे ताजमहल आगरा में। ज्यादा ध्यान देगा तो चांपा जागा। चप बे और चाप ना आप फरियाल अगर तब रख दी ना तो चारों जने के लाश गिरा देगी सोचे जब
विधायक, फूफा है खलनायक। साले चाचा विधायक खाना कितनी पढ़ाई होती सबसे ज्यादा बदमाश होते हैं। वाह बेटा वाह, कोई तो मिला इस स्कूल में मरद, नहीं तो मेरी तो फट के 4 हो गई थी। वाह बेटा वाह, तुमने तो कमाल कर दिया, मेरा गर्व सीना चौड़ा कर दिया। जा चाचा का भतीजा, जा बैठा, घुस के पूरी बदमाशी गाँव ठीक है, बैठा चला। ज्यादा बदमाशी हर एक जगह ना सुनावा कर, नहीं क्यों पेल दे बाजू करते। कुकी वाले भैया तई खड़ा होके तू इंग्लिश पढ़ के सुनाओ तो। बेबे बाजी जुदाई हुआ जुदाई के बा या बाजी जुदाई मालिक के मोबाइल धरा गइल बा, कैसे मालिक के मोबाइल धरा गइल बा, कैसे मालिक के मोबाइल धरा गइल बा। यही है पढ़ाई होती है, फीस सिलेबस सब है। गुंडन के ना लिखा हो गया। हमारा सारे करियर हमारे सबको बर्बाद करा था। बहुत सारे का पेल देगा। बहुत तुम्हारे हाथ से हम पढ़ाओ न सारे इस तरफ लोपर स्टूडेंट मिल जाती बच्चों से बहुत पहले। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना भाई लोग। कमेंट करके बताना कैसे लगी।